Hi friends, this is Prashant. Here is my next video, and today's topic is quadratic equations. Very important topic of quants. Mostly 5 to 6 questions come from this section. 5 से 6 question आपके इस section से आते हैं. बहुत important topic है, ध्यान से समझिएगा. IBPS, as you all are aware that IBPS cut off mostly 7 to 10 marks. इससे ज़्यादा नहीं जाएगा. और 5 मार्क्स अगर आपको यहाँ से मिल रहे हैं तो क्या प्रॉब्लम है. ध्यान से समझिए, प्लीज़ फोकस ऑन दिस टॉपिक. कोई भी प्रॉब्लम हो आपको, आप वीडियो देखने के बाद यू कैन इनबॉक्स मी ऑन फेसबुक. बाकी आपकी क्वेरीज मैं आपको सॉल्व कर दूंगा. फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक टेबल नोट करिए, राइट डाउन दिस टेबल. This is equation and this is roots. Actually, what is this plus plus and minus minus? Suppose equation is x square plus ax plus b. This plus plus is, these are symbols, signs. Okay, if you will find any equation in this form, so roots will be in minus minus form. And if second equation is x square minus ax plus b, roots will be plus plus. X square plus ax minus b is equal to 0 is equal to 0 is equal to 0. So roots will be minus plus. And the last equation is x square minus ax minus b is equal to 0. Roots will be plus and minus. Understood? चलिए अब आपको एक examples कुछ बताता हूँ. Let's take an example. First example is x square minus 16 is equal to 0, y is equal to square root of 16. बहुत से स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन है इस इक्वेशन में. यहाँ पर x की वैल्यू y की वैल्यू क्या आएगी? देखिए, y is equal to root 16. This is not a quadratic equation. ये आपका quadratic equation नहीं है. क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमेशा स्क्वायर के फॉर्म में होता है. एक्स स्क्वायर माइनस 16 इज इक्वल टू 0, इट मींस एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू 16. सो यू विल गेट द रूट्स एक्स इज इक्वल टू प्लस माइनस 4. एंड हियर यू विल गेट ओनली वन वैल्यू बिकॉज दिस इज नॉट क्वाड्रेटिक इक्वेशन. वाई इज इक्वल टू रूट 16, इट मींस वाई इज इक्वल टू प्लस 4. अंडरस्टूड? What are the values? X is equal to plus minus 4 and y is equal to plus 4. What should be the answer? So y greater than is equal to x, or x less than is equal to y. Why? Because one value of x is equal to minus 4. And one value of x is equal to plus 4, one value of y is equal to plus 4. So here you can see these are equal values. So x is equal to y, and here y is greater than x, plus 4 is greater than minus 4, so y is greater than x. So what should be the answer? Y is greater than is equal to x, or x less than is equal to y.
एग्जाम्पल ही बताता हूँ आपको। फर्स्ट एग्जाम्पल इज एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो। दिस इज फर्स्ट इक्वेशन। एंड सेकेंड इक्वेशन इज वाई स्क्वायर माइनस सेवन वाई प्लस ट्वेल्व इज इक्वल टू जीरो। ओके, स्टार्ट विद द फर्स्ट इक्वेशन। एक्स स्क्वायर माइनस फोर एक्स प्लस थ्री इज इक्वल टू जीरो। एक्चुअली वॉट वी हैव टू डू, यू हैव टू फाइंड द टू नंबर्स। वेन यू मल्टीप्लाई यू विल गेट थ्री, एंड वेन यू एड यू विल गेट माइनस फोर। सो फाइंड टू नंबर्स एंड मल्टीप्लाई you will get plus 3, and when add you will get minus 4. So what are the numbers? Just find the factors. Plus 1 plus 3, no. Minus 1 minus 3, is it correct? Yes. When you multiply you will get 3 plus the 3, and when you add you will get minus 4. So these are the factors. Now look at here in the table. Equation is in form of minus plus minus plus, roots will be plus plus. These are not roots, these are the factors. So value of x is equal to plus 3. Understood? Plus 1 plus 3. Now start with the second equation. Y square minus 7y plus 12 is equal to 0. Find the two factors of 12. When you multiply you will get plus 12, when you add you will get minus 7. So what are the numbers, factors of 12? Two, three, two. Plus four, plus three. Not possible. Minus four, minus three. Yes. When you multiply, you will get plus 12. When you add, you will get minus 7. So these are the factors, not roots. Now again, see the equation. It is in the form of minus plus. So roots will be plus plus. Value of y is equal to plus 4. Plus 3, and value of x is equal to plus 1 plus 3. Now see, value of y is equal to x, x is equal to y. Another value of y is greater than x, or value of x is less than y, x less than y. Plus 1 is less than plus 4, so answer should be x less than is equal to y. और मोस्टली स्टूडेंट्स को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होता है नो रिलेशन, समझ नहीं आता है कैसे वैल्यू फाइंड करें। वैल्यू आ जाती है, रूट्स आ जाते हैं, पर समझ नहीं आता है नो रिलेशन क्यों होगा। नो रिलेशन के लिए आपको एक रूल बता रहा हूँ, आप लिख लीजिए। व्हेन वन वैल्यू ऑफ एक्स और वाई lies between the two values of y or x,
when one value of x or y lies between the two values of y or x, it means answer should be no relation. आप लिख लीजिए, अभी एग्जांपल बताता हूं, आपको क्लियर हो जाएगा. ओके आपको इक्वेशन पूरी सॉल्व नहीं करनी है, आपको सिर्फ फैक्टर्स ढूंढने हैं, उसके बाद सीधे डायरेक्ट आपको रूट्स मिल जाएगा. मैं बता रहा हूं आपको एग्जांपल, आपको सब समझ में आ जाएगा. एग्जांपल इज फर्स्ट इक्वेशन 7x² - 26x +24 = 0. Another equation is 20y² - 71y + 63 = 0. अब इस इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं? How to solve this equation? फर्स्ट इक्वेशन आपको सॉल्व कर रहा हूं मैं. यू हैव टू मल्टीप्लाई दिस नंबर विद दिस नंबर 24 × 7. फाइंड द फैक्टर्स ऑफ दिस वैल्यू सो दैट यू विल गेट प्लस दिस वैल्यू एंड व्हेन यू ऐड यू विल गेट -26. इट मींस 24 × 7. ओके, 12 × 2 × 7. दीज आर द टू फैक्टर्स 12 एंड 14. बट हियर द साइन इज व्हेन यू ऐड यू विल गेट -26. इट मींस इट शुड बी -14. दीज आर द फैक्टर्स नॉट रूट्स. इसके बाद आपको क्या करना है? यू हैव टू डिवाइड दीज फैक्टर्स बाय दिस वैल्यू 7. आपको इक्वेशन सॉल्व नहीं करना पूरा, आप फैक्टर्स जोड़िए. यू विल फाइंड फैक्टर्स एंड डिवाइड दीज फैक्टर्स बाय दिस वैल्यू 7. दीज आर द फैक्टर्स. नाउ सी द इक्वेशन. माइनस प्लस रूट्स विल बी प्लस. इट मीन्स what will be the roots? +12 by 7 and +14 by 7 = +2. Understood? Now this is equal to +1.7 and this is +2. Roots of x is +1.7 and +2. Now look at another equation, 20y² - 71y + 63 = 0. First of all, you have to multiply this number with +63. 20 × 63. Now factors. Find the factors. 5 × 4, 3 × 3 × 7, 9 × 7 or 3 × 3 × 7. Both are same. Now what will you have to do? You have to find the numbers. When you add, you will get -71. Five fours are 20, 9 sevens are 63. 9 4s are 36.
नाइन फाइव जा फाइव इंटू फोर इंटू नाइन इंटू सेवन 45, 28, 73. Okay, yes, it is. 9 4 is 36, 7 5 is 35. Understood? When you add, you will get the value of minus 71. So factors should be minus 36, minus 35. Now what will you have to do? Divide by 20 in both the factors. It should be minus 1.8 and it should be 5 4 the 20, 5 7 the 35, 7 4 1.7. These are the factors. Okay, see the equation. Minus plus, minus plus, roots will be plus plus. So the value of y is equal to plus 1.7 plus 1.8. Now look at the values of x and y. Look at the roots of x and y. What are the values? X is equal to plus 1.7 and plus 2. Y is equal to plus 1.7 plus 1.8. I am drawing this number line. See here. This is 0. Here positive values. Here it is negative values. 1.7 plus 2. 1.7, yes it is x, y, this is x, and another value of y is plus 1.8. अभी मैंने आपको क्या लिखवाया था? When one value of x or y lies between the other values, other two values of any numbers like as, yes it is 1.8 lies between 1.7 and 2. Y की आपकी एक वैल्यू जो है 1.8, ये देखिए आप 1.7 1.2 के बीच में है. इट मीन्स आप कोई भी रिलेशन नहीं फाइंड कर सकते हैं. यू कैन नॉट फाइंड एनी रिलेशन. रिलेशन कैन नॉट बी एस्टेब्लिश. आंसर शुड बी नो रिलेशन. आप देख रहे हैं y की एक वैल्यू आपका x की दोनों वैल्यूज के बीच में आ रहा है. इसका मतलब आप रिलेशन एस्टेब्लिश नहीं कर सकते हैं. आंसर शुड बी नो रिलेशन. आपको एक एग्जांपल और बता देता हूं, सही शायद आपको क्लियर हो जाएगा. क्वेश्चन इज एक्स स्क्वायर स्क्वायर प्लस 6x प्लस 8 इज इक्वल टू 0. अनदर इक्वेशन इज वाई स्क्वायर प्लस 7y प्लस 12 इज इक्वल टू 0. नाउ फाइंड द रूट्स. First equation x square plus 6x plus 8 is equal to 0. What are the factors? When multiply you will get plus 8, then add you will get plus 6. I think 4 and 2 plus 4 plus 2. Equation is in the form of plus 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 plus. Root should be minus minus. These are not roots, these are the factors. Roots is equal to minus 4 minus 2. Next equation देखिए आप y square plus 7y plus 12.
ऐसे नंबर्स जोड़िए, मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको प्लस का 12 मिले, ऐड करेंगे तो प्लस का 7 मिले। आई थिंक प्लस 3 एंड प्लस 4, दीज आर द रूट्स। व्हेन यू मल्टीप्लाई यू विल गेट प्लस 12 एंड व्हेन यू ऐड यू विल गेट प्लस 7। नो दीज आर नॉट रूट्स, दीज आर द फैक्टर्स। सी द इक्वेशन, इक्वेशन इज इन फॉर्म ऑफ प्लस प्लस, root should be minus minus, it means minus 4 minus 3. Now look at the values of x and y. x की एक वैल्यू आपकी क्या है, माइनस 2। वाई की वैल्यू क्या है, माइनस 3। एक्स की और वाई की फिर बाकी दोनों वैल्यू सेम है। अब देखिए आप यहां पे, वन वैल्यू ऑफ वाई लाइज बिटवीन द अदर टू वैल्यूज ऑफ एक्स, माइनस 3 लाइज बिटवीन माइनस 2 माइनस 4। आंसर शुड बी no relation। y की एक वैल्यू आपकी माइनस 3 है, माइनस 3 आपका माइनस 2 माइनस 4 के बीच में आता है, तो सीधी सी बात है आपका कोई भी रिलेशन नहीं बनेगा। आंसर शुड बी नो रिलेशन, रिलेशन कैन नॉट बी एस्टैब्लिश्ड। ये बहुत बेसिक है और बहुत इजी चैप्टर है, आप ध्यान से करेंगे, 5 मार्क्स आपके कहीं नहीं गए हैं। और ये भी मेरा फर्स्ट वीडियो था इसका, इसके बाद और भी इक्वेशंस हैं जो रूट्स में होता है, क्यूब रूट में नहीं आता है। अच्छा, बहुत से स्टूडेंट्स मेरे से पूछते हैं क्यूब रूट या एक्स टू दी पावर 4, एक्स क्यूब माइनस 3x स्क्वायर प्लस 6x माइनस 9 इज इक्वल सपोज समथिंग, ऐसा कुछ इक्वेशन। ये आपके सिलेबस में नहीं है, आपके सिलेबस में सिर्फ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस है। क्वाड्रेटिक इक्वेशंस मींस ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इज इक्वल टू 0, इट शुड बी माइनस प्लस प्लस माइनस एनीथिंग एल्स। आपके सिलेबस में सिर्फ यही है और कुछ भी नहीं आपको पढ़ना है। ये मेरा फर्स्ट वीडियो है, इसके बाद मैं आपको और दूसरा वीडियो बना के दूंगा। जैसे रूट्स में आ जाता है कभी कभी आपका फैक्टर्स नहीं फाइंड कर पाते हैं आप, उसका भी तरीका बता दूंगा। बाकी बेसिक आप ट्राई करिएगा, आप एक्सरसाइज करिएगा। आपको कोई भी क्वेरीज हो, कुछ भी हो, इनबॉक्स करिए फेसबुक पे, व्हाट्सएप का नंबर है सबके पास, व्हाट्सएप करिए। नेक्स्ट वीडियो फिर आपको दूंगा मैं नेक्स्ट वीक में। आई होप यू एंजॉयड दिस, थैंक यू।